तो चलिए आज आप लोग को दिखाएंगे आर्क वेल्डिंग। जैसा कि आप देख ही सकते हैं, 2 सेल का जॉइंट है, 2 सेल का जॉइंट है। बहुत ही अच्छी तरीके से किया गया है, बहुत ही क्लीनिंग है। इधर आर्क वेल्डिंग हो रहा है, ये देखिए आर्क वेल्डिंग बंद हो गया। अभी इसका हम बीवल दिखाएंगे, वीडियो में बने रहें लास्ट तक। ये देखिए आर्क वेल्डिंग आगे हो रहा है। जैसा कि आप आर्क वेल्डिंग देख लिए, ये बीवल देखिए 10 mm थिकनेस है, एमएस का 10 mm थिकनेस है, जैसा कि आप देख ही सकते हैं। और बहुत ही अच्छी तरीके से इसका बीवल मारा गया है और आगे ऊपर चढ़ के वेल्डिंग हो रहा है, वेल्डर वेल्डिंग मार रहा है, जैसा कि आप देख ही सकते हैं। आर्क वेल्डिंग बहुत ही क्लीनिंग और अच्छा वेल्डिंग मार रहा है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।